आजकल बरसात का मौसम है और हर दूसरा बंदा जिस्म में, पट्ठों में और ख़ास तौर पे जोड़ों के दर्द में मुब्तला है। तो आज हम बात करेंगे कि बरसात के मौसम में जोड़ों और पट्ठों की दर्दें क्यों होती हैं, इनकी अलामात क्या होती हैं, इनकी वजूहात क्या हो सकती हैं, इनसे हम बच कैसे सकते हैं और इनका इलाज कैसे कर सकते हैं। मैं हूं पेन स्पेशलिस्ट डॉक्टर शहजाद करीम। मैं 2 जगह पे अपने फ़राइज़ सर अंजाम देता हूं। एक ओजोन क्लिनिक 10 गुलशन ब्लॉक अल्लामा इकबाल टाउन लाहौर और IMC हॉस्पिटल DHA फेज़ 5 लाहौर। आजकल बरसात का मौसम चल रहा है, लोग घर में बैठे हैं। कोई बंदा बैठे पकौड़े खाने की सोच रहा है, कोई बंदा बैठे मुख्तलिफ़ किस्म के पकवान मंगवाने की सोच रहा है, लेकिन ये नहीं सोच रहा कि उसके बाद उसको दर्दें कितनी शुरू हो जाएंगी, जोड़ों में कितनी दर्दें होंगी, पट्ठों में कितनी दर्दें होंगी, चलने में कितनी प्रॉब्लम होगी और उसके साथ साथ उसकी ज़िंदगी मुश्किल होती चली जाएगी। तो आज हम बात करेंगे कि बरसात के मौसम में जोड़ों और पट्ठों की दर्दें क्यों होती हैं, इनकी अलामात क्या होती हैं, इनकी वजूहात क्या हो सकती हैं, इनसे हम बच कैसे सकते हैं और इनका इलाज कैसे कर सकते हैं। आमतौर के ऊपर इस मौसम में अगर आपको चलने फिरने में प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाए, जोड़ अकड़ने शुरू हो जाए, पट्ठों में खिंचाव होना शुरू हो जाए, जोड़ सूजने शुरू हो जाए, बात करने में, चलने में, सोने में, उठने में हर तरह के आपको लगे कि कोई ना कोई दर्द हो रही है, मैं फिट नहीं हूँ और मैं अपने आप को इस काबिल नहीं समझता कि नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकूँ, तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई ना कोई ऐसी गड़बड़ हो रही है जो आपके जोड़ों को और पट्ठों को चलने नहीं दे रही। अब इसकी वजूहात की तरफ आते हैं। चंद एक वजूहात आपको जहन में रखनी चाहिए। पहली चीज़ ये है कि बरसात के मौसम में एक चीज़ होती है जिसको कहते हैं बैरोमेट्रिक प्रेशर। ये बैरोमेट्रिक प्रेशर बरसात के मौसम में नमी की वजह से कम हो जाता है। उससे क्या होगा कि जो जोड़ है वो फैलना शुरू कर देते हैं। जोड़ों का जो पानी होता है जिसके लिए लुब्रिकेशन होती है, वो पानी जोड़ों से बाहर आना शुरू हो जाएगा और ऐसा लगेगा जैसे जोड़ सूजना शुरू हो गए, और बिल्कुल ऐसे होता भी है। जोड़ों में स्वेलिंग होनी शुरू हो जाएगी और जो बाकी बांधा पानी जोड़ के अंदर बचेगा वो इतना ज़्यादा नहीं होगा कि जोड़ अच्छी तरह से चल सके, लिहाजा जोड़ के मूव करने में भी प्रॉब्लम होगी और जोड़ों में दर्दें भी शुरू हो जाएंगी। नंबर 2, नमी के मौसम में, हब्स के मौसम में, बरसात के मौसम में पसीना बहुत ज़्यादा आता है। उससे क्या होगा कि बॉडी के अंदर डिहाइड्रेशन शुरू हो जाती है, पानी की कमी आनी शुरू हो जाएगी। उससे क्या होगा कि पट्ठे अकड़ने शुरू हो जाएंगे। उससे क्या होगा कि आपको चलने फिरने में प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाएगी, यानी जिस्म में पानी की कमी भी नहीं होनी चाहिए। फिर हम आजकल के मौसम में हम तली हुई चीज़ें, बाज़ार से आई हुई चीज़ें, ज़्यादा मसाले वाली चीज़ें वो खाना शुरू कर देते हैं, जो हज़म करने में भी प्रॉब्लम होती है। उससे वेट बढ़ना शुरू हो जाता है। तो जैसे ही वज़न बढ़ेगा दर्दें भी ज़्यादा बढ़नी शुरू हो जाएंगी। फिर वो लोग जिनको शुगर है, जिनको ब्लड प्रेशर है, जो कि मूवमेंट कम हो जाती है, बारिशें हो रही होती हैं, वॉक नहीं हो रही होती, बंदा बाहर नहीं निकलता, तो उसकी वजह से उसके ब्लड प्रेशर में और शुगर दोनों में इजाफा हो जाता है। ये चीज़ भी आपके जोड़ों के दर्द में इजाफे का बायस बन सकती है। एक वजह नहीं है, बहुत सारी वजूहात हैं। अब देखते हैं इसकी तशखीस कैसे की जाती है। आम तौर के ऊपर इसकी तशखीस किसी टेस्ट के ज़रिए होनी मुमकिन नहीं है। हम सिर्फ सपोर्टिव टेस्ट कर सकते हैं। बाज़ औक़ात हम ब्लड के टेस्ट करते हैं कि कोई इन्फेक्शन तो नहीं है। ये टेस्ट करते हैं कि आपके जोड़ों के बाकी जैसे रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, कोई वो मसला तो नहीं है। कई दफ़ा हम अल्ट्रासाउंड भी कर लेते हैं। अब अल्ट्रासाउंड में क्या होगा, अगर कोई जोड़ों के बाहर पानी है, जोड़ों के बाहर कोई चीज़ जमा हो गई है, पट्ठे डैमेज हो गए हैं या उनमें सोजिश हो गई, ये तमाम चीज़ें अल्ट्रासाउंड में आ सकती हैं और ये चीज़ें आपको ट्रीटमेंट में भी हेल्प करेंगी। अगर आपको ये पता चल जाए कि एग्जैक्टली प्रॉब्लम किस जगह के ऊपर है, हम उसको ट्रीट कर सकते हैं। बाज़ औक़ात MRI की ज़रूरत पड़ जाती है। अगर कमर में दर्द शुरू हो जाए, जोड़ों में दर्द शुरू हो जाए, खिंचाव शुरू हो जाए, तो हम MRI या CT स्कैन भी कर सकते हैं। अब आते हैं इसके इलाज की तरफ। इलाज को हम 2 हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। एक वो इलाज जो हम घर में करते हैं और यही एहतियात भी है, और दूसरा वो इलाज अगर घर से आराम न आ रहा हो तो फिर आप डॉक्टर के पास जाएंगे। वो क्या करेंगे? सबसे पहले देखते हैं घर में क्या कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ है वो है कि अपनी मूवमेंट जारी रखें, अपने आप को चुस्त रखें, चलते फिरते रहें। किसी एक जगह पे बैठे ना, ताकि आपके जोड़ और आपके पट्ठे दोनों चलते फिरते रहें, और जैसे ही वो चलते फिरते रहेंगे उनके अंदर जो मोबिलिटी वो बेहतर हो जाएगी, इलास्टिसिटी बेहतर हो जाएगी, चलना फिरना बेहतर हो जाएगा और आपकी दर्दें कम हो जाएंगी।
नंबर 2, अपने पानी का ध्यान रखें, जितना पानी पी सकते हैं पिएं, ताकि डिहाइड्रेशन या पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। पानी की कमी आपको दर्द में मुब्तला कर सकती है, लिहाजा पानी पीते रहें। नंबर 3, एसी के सामने बैठने से परहेज करें। एक बात याद रखिए, ठंडे कमरे में बैठना कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अगर एसी की हवा डायरेक्ट आपको लग रही है तो जिस जोड़ पे, जिस पट्टे पे वो हवा लगेगी वो जोड़ जमना शुरू हो जाएगा, उसकी मूवमेंट कम होनी शुरू होगी, वो पट्टा करना शुरू हो जाएगा। लिहाजा ठंडे कमरे में बैठने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन डायरेक्ट हवा आपको ना लगे तो बेहतर है। फिर अपने जूतों का ख्याल रखें। अगर आपके इस मौसम में अगर आपने जो जॉगर्स पहने हुए हैं वो उसमें कुशन है तो आपको चलने फिरने में भी प्रॉब्लम होगी, जोड़ों की दर्दें भी कम होंगी और इस मौसम में स्लिप होने का अंदेशा भी कम हो जाएगा, क्योंकि बेशुमार लोग हमारे पास इस मौसम में स्लिप होके अपनी पट्ठों को डैमेज करा के और बाज़ औक़ात तो कोई अपनी हड्डियाँ तोड़वा के भी आ जाते हैं। लिहाजा वो चीज़ें जो इससे बचा सकती हैं उनमें से सबसे ज़रूरी चीज़ है वो आप अगर आपने अपने शू वेयर अगर अपना बेहतर रखें, वो कंफर्टेबल रखें, तो भी आपकी ज़िंदगी आसान हो सकती है। फिर वो लोग जिनको शुगर है, वो लोग जिनको ब्लड प्रेशर है, वो ये ध्यान रखें कि ये दोनों चीज़ें बढ़नी नहीं चाहिए। ये ना सिर्फ जोड़ों में मुब्तला करती हैं, बल्कि अगर कोई दर्द या कोई मसला है उसको ठीक होने में भी ज़्यादा टाइम लगता है और वो आसानी से वो ठीक भी नहीं होता है। फिर चंद एक टिप्स याद रखें कि एक तो अगर आपको नहाना है तो आपको नीम गर्म पानी से नहाना चाहिए, बिल्कुल ठंडे बर्फ़ पानी से नहाना नहीं चाहिए। नंबर 2, बहुत सारे हमारे जो दोस्त हैं, हमारे घर के जो बहन भाई हैं, वो जो आम घरों में दर्द की दवाइयाँ दस्तयाब है वो खाना शुरू कर देते हैं। कुछ हद तक खाने में कोई हर्ज नहीं है, कुछ हद तक जो तेल आपको मुख्तलिफ़ किस्म के ऑयल्स, मुख्तलिफ़ किस्म के स्प्रे मिलते हैं उनको इस्तेमाल करने के लिए में भी कोई हर्ज नहीं है। लेकिन एक बात याद रखें, अगर आप ये दवाइयाँ इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर आप स्प्रे लगा रहे हैं, अगर आप ऑइंटमेंट लगा रहे हैं और आपको आराम नहीं आ रहा है, इसका मतलब है कोई ना कोई गड़बड़ ज़्यादा हो गई। और चंद एक रेड फ्लैग्स याद रखें, मसलन अगर दवाइयाँ खाने से आराम नहीं आ रहा, जोड़ों में स्वेलिंग होनी शुरू हो गई है, जोड़ गर्म होना शुरू हो गए हैं, जोड़ का रंग लाल होना शुरू हो गया है, दर्द जोड़ को मूव करने में ज़्यादा प्रॉब्लम होनी शुरू हो गई है और ख़ास तौर पे अगर बुखार होना शुरू हो गया है, इसका मतलब ये हुआ कि आपके जोड़ों की तकलीफ इन्फेक्शन में तब्दील हो गई है। और अगर ये इन्फेक्शन बढ़ जाएगी तो दर्द भी बढ़ेगी, जोड़ों को आराम भी देर से आएगा और आपको हैवी दवाइयाँ लेनी पड़ेंगी और बाज़ औक़ात तो हॉस्पिटल भी दाखिल होना पड़ता है। सो ऐसे को रेड फ्लैग्स अगर नज़र आएँ तो प्लीज़ आपने फ़ौरन जाके किसी डॉक्टर को दिखाना है। अगला सवाल जो लोग हमसे आके ये पूछते हैं कि जनाब हमें जोड़ों में अगर स्वेलिंग हो तो आप मशवरा देते हैं कि जी ठंडी टकोर करें या गर्म टकोर करें, तो ये कब करें? एक बात याद रखिएगा कि अगर आपको जोड़ों में स्वेलिंग है, सूजन है, सूज रहे हैं, तो आपने ठंडी टकोर करनी है। ठंडी टकोर कैसे कर सकते हैं? या आइस पैक लगाएं या बर्फ़ लें, उसको शॉपर में डालें, उसके ऊपर आप कपड़ा लपेटें और उसको जोड़ के ऊपर रख दें 3 से 5 मिनट के लिए। लेकिन जब स्वेलिंग हो, अगर जोड़ों के अंदर खिंचाव है, जोड़ मूव करने में प्रॉब्लम आ रही है, तो फिर आप गर्म टकोर कर सकते हैं। बहुत औक़ात हम मशवरा ये देते हैं कि आप अल्टरनेट दोनों को कर सकते हैं, लेकिन अगर स्वेलिंग की सूरत में अगर आप कोई चीज़ गर्म लगाएंगे तो उन जोड़ों का स्वेलिंग में इजाफा हो जाएगा। अगर स्वेलिंग की सूरत में अगर आप जोड़ों पे कोई चीज़ गर्म रखेंगे, हॉट मसाज करेंगे, तो उससे ये मुमकिन है कि जोड़ों की स्वेलिंग में इजाफा हो जाए। अब अगला सवाल आ गया, हमने सारा कुछ कर लिया, सारी टोटके आजमा लिए, लेकिन आराम नहीं आ रहा। उसका अगला हल है फिर आप डॉक्टर के पास जाएं। जैसे हमारे पास अगर आप ओजोन क्लिनिक में आते हैं, हम क्या करते हैं, पहले उस पेशेंट का सारा मुआयना करते हैं, बाज़ औक़ात एक्सरे कराते हैं, उसके बाद उनका अल्ट्रासाउंड कर लेते हैं। अल्ट्रासाउंड में हमें ये पता चल जाता है कि पानी है कि नहीं, ये पता चल जाता है कि पट्ठा कौन सा डैमेज है, कार्टिलेज कौन सी डैमेज है, किस मेनिस्कस में इंजरी है। उसके ऊपर हम एक छोटी सी सुई जिससे इंसुलिन लगाई जाती है, उससे ओजोन लगा देते हैं। ओजोन क्या करेगी? सोजिश में कमी करेगी, दर्द में कमी करेगी, इम्यूनिटी में इजाफा करेगी और गाज़िया की तमाम चीज़ें वो हैं जो आपके जोड़ों के दर्दों को आराम देती हैं। सो ट्रीटमेंट मुमकिन है, लेकिन सबसे बेहतरीन चीज़ है कि एहतियात की जाए और यह अपना ध्यान रखा जाए। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस टाइम पे मिलते रहें।